जय जगन्नाथ आउ गोटे मिनी ब्लॉग को आपन स्वागत। तो आज आम ऑफिस सारी पहुँच जाते सन्ध्या बेला रानीहाट मटन पॉइंट रे। तो आमर बैड लक था कि आम पहुँचा पर भाई पाखे सब माल ही शेष हो जाता। तो कौन करूँ बहुत रिक्वेस्ट कला भाई मना ही करदे कहले मोर ऑर्डर अच्छी। साइड दुकान पहुँच जाइए गोटे मौसी दुकान मौसी बहुत सुंदर भाव 3टा मटन पाया सूप ऑर्डर कर मौसी फटाफट आम मन देते। तो मुझे शांतन भाई और पियो भाई बहुत एंजॉय खाइलु। खाई सारापर शांतन भाई बहुत सुंदर सुंदर डायलॉग ही मारते देखिए पारे भाई कर पूरा आनंदित हो जाए खाଇବା। तो खाई सारी साइड दुकान थी मट आम चिकेन सूप ट्राए कर। चिकेन सूप तो भाई पूरा ए क्लास था जहाँ को भाई पूरा एफोर्डेबल प्राइस 30 रुपीज था। बहुत सुंदर लगुला चिकेन सूपटा पूरा पियो भाई को पूरा फेवरेट लगी से गोटे खाई फटाफट आउ गोटे ही आनी खाई देते। आम गोटे ही पूरा सरी ही नाला चिकेन सूप खाया भर आम मजामस्ती कर बाहर जाइए घर को। तो आज आम मिनी ब्लॉगटा एंड कर। जय जगन्नाथ।